हरिओम। आज का हमारा अभ्यास शंख मुद्रा का अभ्यास है। इसके अभ्यास से हम थायराइड की समस्या, श्वसन संबंधी समस्या और पाचन की समस्या का निराकरण कर सकते हैं। लगाने का तरीका, अपने हाथों को इस तरह से रखना है, टिप को मिलाना है, नाभि के समक्ष अपने हाथ को रखना है। श्वास आपकी सरल रहेगी, आंखें बंद रहेगी। निरंतर इसका 5 मिनट का अभ्यास आपको शुरुआत में करना है प्रतिदिन। फिर धीमे धीमे इसको बढ़ा के 10 मिनट तक आपको लेके जाना है। निरंतर अभ्यास से आपको इसके परिणाम मिलना प्रारंभ हो जाएंगे। हरिओम।